राम राम गाइस। सुबह बैठा था जब ये आई आवाज और मैं देखता हूँ तो इस डब्बे वाली गाड़ी से आवाज आ रही है। अब वो लगा आ गई है और ये किसी माता जी की और चंद इस में दर्शन करते हैं। और ये हैं वो माता जी जो है, उनकी पाँव है 5 और ये जनता इनको देखने वाली। अब है अपनी बारी और ये वो बब्बा की और फिर मैं कर लेता हूँ दर्शन तो घर की ओर चल देता हूँ। अब मिलते हैं मुझे मेरे धर्मेंद्र चाचा जी। देख के कुछ सवाल जरूर आएगा आपको। अब घर की ओर जाते समय ये हैं पिताजी और ये क्या चीज खेल रहे हैं कमेंट में जरूर बताना और ये लाइक करें, सब्सक्राइब करें।